हेलो फ्रेंड्स, प्योर स्टडी में आपका स्वागत है। आज तारीख 12 अप्रैल 2022। आज रेलवे ने खुशखबरी स्टूडेंट्स के लिए दी है। CBT 2 की एग्ज़ाम की डेट्स अनाउंस की है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड नोटिस ऑन एग्ज़ाम शेड्यूल फॉर CBT 2। द फर्स्ट स्टेज कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट was held in 7 phase from December 28 to July 31. The result of CBT1 was published officially 13 March 2020 to 1 April 2020. And third point में दिया है उन्होंने, the second stage of computer based CBT2 कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड 9th और 10th मई को 2 दिन लेवल 4 और लेवल 6 की CBT1 में जो शॉर्ट लिस्ट हुए उनकी एग्ज़ाम होगी। इसका मतलब है एग्ज़ाम शेड्यूल फॉर पे लेवल 2, 3, 5 विल बी अनाउंस लेटर। ये बाद में एग्ज़ाम की डेट अनाउंस की जाएगी। तो सारे स्टूडेंट्स के लिए खुशखबरी है। होप सो योर स्टडी इज़ डूइंग वेल। आप ये मुंबई रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे आज की तारीख 12/4/2022 भी दी हुई है, आज ही आया है। सो थैंक यू।